Hello students, how are you? I hope you will be fine and safe at your home. Today we are going to learn grammar topic, that is non-finite verbs. Okay, you know very well what is non-finite and finite verb. There are two types of verbs, finite verb and non-finite verb. So what is finite verb? Finite verb does not change, it's a finite verb changes its form according to the verb, according to the subject of the sentence, according to the tense. Okay, jo verb jo hai wo sentence mein subject aur tense ke according change hota hai, use hum finite verb kehte hai. Finite verb changes according to the number or person or the subject and the tense. कोई भी मतलब सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में पर्सन है, सिंगुलर है या प्लूरल है, उसके अकॉर्डिंग जो वर्ब चेंज होता है उसे हम कहेंगे फाइनाइट वर्ब. ओके, और नॉन फाइनाइट वर्ब इसका अपोजिट. नॉन फाइनाइट वर्ब किसे कहेंगे? जो सेंटेंस में अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, अकॉर्डिंग टू नंबर ऑफ पर्सन, अकॉर्डिंग टू टेंस चेंज नहीं होता उसे हम कहेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब. ओके, जो वर्ब अकॉर्डिंग टू टेंस, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, अकॉर्डिंग टू नंबर ऑफ पर्सन चेंज नहीं होता उसे हम कहेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब. नॉन फाइनाइट वर्ब डज नॉट चेंज अकॉर्डिंग टू नंबर ऑफ पर्सन, टेंस और सब्जेक्ट, दैट इज नॉन फाइनाइट वर्ब. ओके, अब नॉन फाइनाइट वर्ब के तीन टाइप्स है, आपको पता है, इंफिनिटिव्स, जेरंड्स एंड पार्टिसिपल्स. ओके, तीनों में लिटिल बिट डिफरेंस है, तो इसके एग्जांपल्स हम देखते हैं. पहले हम देखेंगे फाइनाइट वर्ब के एग्जांपल. ओके, फर्स्ट वी विल लर्न फाइनाइट वर्ब. अब फाइनाइट वर्ब का डेफिनेशन मैंने आपको बता दिया है. फाइनाइट वर्ब क्या है? जो चेंज होता है. ओके, सो फर्स्ट एग्जांपल मैंने लिया, आई प्ले फुटबॉल. ओके, आई प्ले फुटबॉल, व्हिच इज द वर्ब? प्ले. ओके, प्ले इज द मेन वर्ब, बट इट इज अ फाइनाइट वर्ब. ये फाइनाइट वर्ब क्यों है? क्योंकि ये चेंज होता है. अगर सब्जेक्ट चेंज हो गया, यहां सिंगुलर और प्लूरल पर्सन आ गया, तो इसमें चेंज हो जाएगा. इसका एग्जांपल हम देखेंगे, ही plays football. Okay, he plays football. तो यहाँ play का plays हो गया. Okay, and अगर और change करना हो तो she was playing football. Okay, तो यहाँ was आ गया और play को ing form आ गया. So finite verb क्या है? What is finite verb? According to subject वो change होता है. Okay, या एक example ऐसा भी ले सकते हैं, we played football last night. Okay, last night की जगह हम last day लिख सकते हैं या previous day लिख सकते हैं, yesterday लिख सकते हैं हम, football yesterday. Okay, so we played football. देखिए, play same verb है, लेकिन उसमें changes होते हैं. Okay, there are changes. Play, plays, was playing and played. So finite verb क्या है? Finite verb जो according to subject, according to tense, according to number of person वो change होता है, उसे हम कहेंगे finite verb. Okay, अब हम non-finite के example देखते हैं. Non-finite verb पार्टीशन में यहां कर लेता हूं और अब हम देखेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब. दिस इज फाइनाइट वर्ब एंड दिस इज नॉन फाइनाइट वर्ब्स. नॉन फाइनाइट वर्ब्स में हम क्या-क्या देखने वाले हैं? इंफिनिटिव्स, जेरंड्स एंड पार्टिसिपल्स. ओके, सो फर्स्ट एग्जाम्पल, द गर्ल बिगैन टू
cry loudly. The girl began to cry loudly. अब इसमें नॉन फाइनाइट वर्ब कौन सा है? इसमें नॉन फाइनाइट वर्ब है टू क्राई. ओके, टू क्राई इज इंफिनिटिव, ये इंफिनिटिव है, इसमें चेंज नहीं होगा. ओके, सब्जेक्ट या टेंस चेंज होने के बाद भी टू क्राई में चेंज नहीं होगा. द गर्ल स्टार्टेड crying. Okay, the girl started crying. देखो यहाँ to cry का हो गया crying. Okay, crying is also non-finite verb and it is gerund. Okay, what is it? It is gerund or you can say participle. Third example, she is laughing. Okay, she is laughing. Here laughing is also you can say finite verb, but it is participle, not gerund. Okay, so is tarah se infinitive, gerund or participle ki ye teen example ho gaye. Ab isme hum thoda detail mein jayenge. This is finite verb and this is non finite verb. Finite verb se to koi type nahi hai. Finite verb jo change hota hai according to subject, according to number of person and according to tense. So this is finite verb. Non-finite verb does not change according to subject, according to number of person or according to tense. So ये दोनों हो गए. अब इसमें हम इसके जो type है वो type देखेंगे non-finite verb के type. यहाँ हमने example दिया था तो non-finite verb के जो types है वो टाइप हम देखने वाले हैं. पहला देखते हैं फर्स्ट इंफिनिटिव. इंफिनिटिव, सो व्हाट इज इंफिनिटिव? इंफिनिटिव जो टू फॉर्म के साथ आता है वर्ब, यहां टू क्राई. ओके, वर्ब व्हिच कम्स विथ टू, टू फॉर्म लग के, टू प्रीफिक्स लग के जो वर्ब आता है उसे इंफिनिटिव हम कहेंगे. इसका एग्जांपल देखते हैं. फर्स्ट वन, to steal is a wrong thing. To steal is a wrong thing. यहाँ देखो to आ गया, to steal मतलब चोरी करना is a wrong thing. ये है इसमें infinitive. दूसरा example, I want to play with my friends. I want to play with my friends. यहाँ to play infinitive है. अगर she wants to play आएगा, अगर हमने subject change भी किया या tense को change भी किया तो to play में change नहीं होगा. जैसे कि she wants to play. Okay? She wanted to play. We wanted to play. Ajay wanted to play. The boy wanted to play. तो to play में कोई भी change नहीं होता. ओके, टू के साथ जो वर्ब आता है उसमें कोई भी चेंज नहीं होता, इसलिए उसे हम कहेंगे इंफिनिटिव. ओके, सो हियर टू स्टील, ये जो है ये टू स्टील एज अ सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस है. ये क्या है? एज अ सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस टू स्टील. ओके, और उसके बाद ये जो है एज अ सब्जेक्ट और एज अ कॉम्प्लीमेंट यू कैन से, एज अ कॉम्प्लीमेंट. कॉम्प्लीमेंट का एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं. His plan is to keep, his plan is to keep the affair secret. His plan is to keep affair secret. यहाँ to keep infinitive है and it is the complement of the verb. It is the complement of the verb. Verb कौन सा है? ये. Okay? तो ये verb है, यहाँ भी verb है. Want and is. तो ये दोनों है complement of the verb. Just मैं आपको बता दे रहा हूँ. वो infinitive ही है.
but it is here subject of the sentence or subject of the verb, and here complement of the verb, but three are infinitive. Keep in mind, ये तीनों ही क्या है? Infinitive ही है. लेकिन सेंटेंस में उनका प्लेस या सेंटेंस में उसका फंक्शन क्या है? तो पहले में फंक्शन है एज अ सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब, और सेकंड और थर्ड में फंक्शन है एज अ कॉम्प्लीमेंट ऑफ द वर्ब, बट तीनों क्या है? इन्फिनिटिव. ओके, सो दूसरा हम देख सकते हैं यहां नंबर फोर. आई फेल to understand, I fail to understand your problem. I fail to understand your problem. इसमें infinitive कौन सा है? To understand. It is the object of the verb. I fail to understand. It is object of the verb. Fail क्या है? Verb. I fail to understand. What I fail? What I fail? फेल को आप अगर व्हाट से क्वेश्चन करोगे तो ये भी जो सेंटेंस है वो ऑब्जेक्ट में आ सकता है और ये भी सेंटेंस ऑब्जेक्ट में आ सकता है. आई फेल टू अंडरस्टैंड, व्हाट आई फेल टू अंडरस्टैंड योर प्रॉब्लम. सो दिस इज द ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब एंड दिस इज आल्सो ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब. ओके, उसके बाद इंफिनिटिव का ये दो टाइप हो गया. उसके बाद हम देखेंगे to be honest. अब ये जो मैं example लिख रहा हूँ, to be honest, या sixth example, to tell you the truth, to tell you the truth. These are free expressions. इनको हम free expressions कहेंगे. In sentence, these are not sentences. लेकिन यहाँ इन्फिनिटिव जो है वो एज अ फ्री सेंटेंस, एज अ फ्री एक्सप्रेशन यूज किया गया है. टू बी ऑनेस्ट, यहां टू बी है, दिस इज टू बी एंड टू टेल. ओके, सो टू बी ऑनेस्ट और टू टेल यू द ट्रूथ, दीज आर इन्फिनिटिव्स यूज्ड एज अ फ्री एक्सप्रेशंस इन द सेंटेंस. ओके, उसके बाद हम देखेंगे जेरंड. इन्फिनिटिव अब हो गया, इन्फिनिटिव के बाद जेरंड. ओके, अब जेरंड्स के एग्जांपल्स देखते हैं. जेरंड इज अ नाउन वर्बल नाउन. कीप इन माइंड, जेरंड इज अ काइंड ऑफ नाउन वर्बल नाउन. एग्जांपल फर्स्ट, वॉचिंग watching television keeps us busy. watching television keeps us busy. इसमें watching ये क्या है? gerund. watching is a noun. keep in mind, watching is noun, a kind of verbal noun. It is a kind of verbal noun and watching is a gerund here. इस sentence में watching क्या है? gerund है. So let's see second example. He enjoys playing the piano. Okay, तो इसमें gerund कौन सा है? Playing, but it is not the subject of the verb, it is object of the verb. He enjoys playing the piano. This is the gerund. ये gerund है और object of the verb है. He enjoys. What he enjoys? Playing the piano. So it is object of the verb and it is verbal noun. Okay, you can say it is the subject of the verb. ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, लेकिन दोनों ही क्या है? जेरंड. ओके, लास्ट एग्जांपल, शी इज फॉन्ड ऑफ, शी इज फॉन्ड ऑफ रीडिंग,
is fond of reading book. Fond of reading, it is object of the preposition because it is followed by preposition of. यहाँ मैंने of लिखा है, फिर से लिखता हूँ of. Of ये preposition है, उसके बाद reading आया है, so it is the object form of the preposition. Object form of the preposition. लेकिन है ये gerund, ये भी gerund है, ये भी gerund है और ये भी gerund है. लेकिन तीनों सेंटेंस में उसका जो फंक्शन है, उसका जो एक्शन है, वो अलग अलग है. दिस इज सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस, दिस इज सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब, सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब, ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब एंड ऑब्जेक्ट ऑफ द प्रेपोजिशन ऑफ. सो तीनों सेंटेंस में जेरंड ही आया है लेकिन उसका फंक्शन अलग से आया है. तो इस तरह से हमने आज फाइनाइट वर्ब, नॉन फाइनाइट वर्ब, नॉन फाइनाइट वर्ब में इंफिनिटिव एंड जेरंड ये पार्ट लर्न किया. अगला पार्ट हम अगले लेक्चर में लर्न करेंगे. थैंक यू.